हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो मैं दोस्तों। मैं आ चुका हूँ अपनी न्यू वीडियो में। तो आज हम लोग बड़ी मजे की चीज करने जा रहे हैं, वुड यू प्रेस द बटन। तो हमारे पास दो ऑप्शन होगी, या तो तुम जलकर मर सकते हो या तुम डूब कर मर सकते हो। तुमको किस तरह मरना चाहोगे? हम लोग इस तरह का हमारे पास क्विज टाइप चीज आएगी, तो हम लोग वो करेंगे। तो चलो वीडियो तो चलना है। वीडियो से पहले चैनल सब्सक्राइब लाइक कमेंट करो, चैनल सब्सक्राइब कर दो। तो चलो अपनी स्क्रीन में चलते हैं, चलो अपनी वीडियो देखते हैं। You can go to any music concert you want, but you have to wear this costume each time. ठीक है, सोचने वाली बात Would you- इस वक्त ये है कि हम लोग किसी भी कॉन्सर्ट में जा सकते हैं, दुनिया के किसी भी सिंगर, यंगस्टर्स या किसी के भी। तो मैं क्या ये वाले कपड़े हर दफा मुझे पहनने पड़ेंगे? समझ नहीं कुछ लग रही है, क्योंकि देखो एक तरफ कॉन्सर्ट इतने बड़े बड़े सिंगर्स का होगा और ये कपड़े बुरे से पहनने पड़ेगे। कौन सा मेरा फेस नजर आएगा इसमें? तो आई थिंक सो यस, मैं प्रेस करूंगा बटन को। 13% लोग सिर्फ प्रेस करेंगे, मैं उन 13 में से। You pass all of your classes with solid A's, but your browser history is made public. I have no problem with it. मैं कुछ इस तरह का बच्चा नहीं हूँ, मैं बहुत ही अच्छा शरीफ अच्छा निहायत नेक बच्चा हूँ मैं। ठीक है, ऑप्शन मुझे ठीक है। Would you press the button प्रेस or करूंगा यार, no? इतनी भी हार्ड चॉइसेस तो नहीं है। 49% पास। Get $250 million, but you will sound like Morgan Freeman. इसकी आवाज किस तरह की है? I heard something beautiful. Not just music, but also this call to celebration. This is all so भाई साहब new. नहीं भाई, ये किस तरह की इसकी अजीब सी एक वो आवाज है। मैं भी छोटा हूँ ना, मतलब मेरी आवाज थोड़ी सी बरीक होगी, अच्छी लगेगी। और अगर मेरी आवाज ऐसे की हो जाए तो तुम लोगों को कैसा लगेगा? सही बताओ ना। You can talk to animals, but you can no longer eat meat. अच्छा यार, ये बड़ी हार्ड चॉइस है, क्योंकि मीट मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। मेरी फेवरेट डिशेस भी मोस्टली मीट की हैं। सब्जियां भी खाता हूँ, लेकिन मीट वाली बात नहीं ना है। अच्छा, लेकिन एनिमल्स से अगर हम लोग बात कर सकें तो हम उनसे दोस्ती भी कर सकते हैं। मेरा ख्याल है कि यार एनिमल्स से बात करने में ज़्यादा मज़ा है, क्योंकि ये पावर किसी को भी नहीं मिलती है। मीट नहीं खाएंगे, कुछ और खा लेंगे। 50% लोग प्रेस करेंगे, 50% नहीं करेंगे। Every time you breathe, you get $10. But Donald Trump will narrate your life for as long as you live. रेट क्या होता है मुझे यही नहीं पता। वो हर वक्त मेरे बारे में बात करेगा, पता नहीं, मुझे समझ नहीं लग रही, इसलिए मैं ये स्किप कर रहा हूँ। You get $100,000, but spiders can now fly. भाई साहब, स्पाइडर से सीरियसली मुझे बहुत डर लगता है, लेकिन $1 मिलियन मिलेंगे तो मैं घर में नौकर रख लूंगा। वो नौकर फिर काम करेंगे, वो स्पाइडर को आने ही नहीं देंगे। मैं लूंगा भाई साहब, $1 मिलियन लूंगा। 19% लोग प्रेस करेंगे, मैं भी 19 में हूँ। You can make 100% pure blue crystal meth, but you get cancer. देखो भाई साहब, इस ऑप्शन पर मोस्टली लोग कहेंगे मैं कर लूंगा, मुझे कैंसर हो जाए, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। देखो भाई साहब, जान है तो जहान है। कभी अपनी बुक में कभी ना कभी या पेरेंट्स से कभी ना कभी तो सुना ही होगा, जान है तो जहान है। इसका मतलब ये है कि अगर आप जिंदा रहोगे तो ही आपको ये सारी चीज़ों का फायदा होगा। ये बेशक 1 खरब रुपए की हो, $10 बिलियन की हो, मुझे इससे क्या फर्क डलता है? बात है ना सोचने। अगर मैं जिंदा ही ना बचूं, अगर कैंसर की वो हो ही लास्ट स्टेज, अल्लाह रहम करे, तो मैं तो नहीं प्रेस करूंगा। 21% अजीब से लोगों ने प्रेस किया होगा, वीडियो देखने वाले भी कई लोगों ने प्रेस किया होगा। खैर जो भी है, 50% chance the button ends all racism, but 50% chance GTA 6 never comes out. एक से 50% चांस द बटन एंड्स ऑल रेसिज्म, बट 50% चांस GTA 6 विल नॉट। भाई रेसिज्म चलता है, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। मैं तो खुद अपने दोस्तों को अक्सर जलील करता होता हूँ, मजाक कर रहा हूँ यार, सीरियस ना लिया करो। लेकिन भाई साहब GTA 6 तो लव है ना, लव। तो मैं तो नहीं ऑप्शन प्रेस करूंगा। 2% लोगों ने सिर्फ प्रेस किया है, सिर्फ 2% लोग चाहते हैं कि रेसिज्म खत्म हो जाए। Would you press the button? अच्छा जी, $1 बिलियन मेरे ऊपर गिरेंगे हवा से, मतलब आसमान से मेरे ऊपर गिरेंगे, लेकिन वो सारे जो है सिक्कों में होंगे, पेनीज में होंगे। देखो भाई साहब, मैं प्रेस करूंगा, क्योंकि भाई साहब $1 बिलियन है। मैं उसे बैंक ले जाके उससे मनी एक्सचेंज करके उसके बदले कैश भी ले सकता हूँ, कार्ड में भी डलवा सकता हूँ। 48% लोग जो है इसको मानेंगे, मैं भी मानूंगा, क्योंकि भाई साहब
सिक्का अगर मुझे लगेगा मेरी से टपले पे अगर मेरा सिक्का लगेगा तो मैं ऐसे नहीं दूंगा, मैं फिर वो अम्ब्रेला ले लूंगा एक। Become great at any online computer game, but everyone thinks you're cheating. देखो भाई साहब ये ऑप्शन जौन सा है ना, बिकम ग्रेट एट एनी ऑनलाइन गेम बट एवरीवन थिंक्स यू आर चीटिंग। हम हर गेम में प्रो तो हो जाएंगे लेकिन वो हमारी एक रिस्पेक्ट ही नहीं होगी जबकि हम लोग चीटिंग कर रहे हैं। देखो भाई साहब एक बंदा जब टॉप करता होता है ना तब सारी क्लास ना मोस्टली अगर कोई बैक बेंचर टॉप करे, मेरे जैसा बच्चा जिसने एक दफ़ा पर बहुत बुरे मार्क्स आए थे, फिर जब अचानक वो बच्चा टॉप करता होता है ना मेरे जैसा, तो फिर जो है सब कहते हैं इसे चीटिंग की है, उस चीज़ का कोई फ़ायदा नहीं है। ठीक है ना, समझ गए मेरी बात? इसलिए मैं तो नहीं मानूंगा क्योंकि भाई साहब गेमर बनना है, प्रो बनना है और सब लोग यही समझे कि मैं प्रो हूँ। 61% लोगों ने इसको प्रेस किया है। Have a Pokemon of your choice in real life, but it will hate you and try to get free. पोकीमॉन यार मुझे भी चाहिए वैसे तो, लेकिन अगर वो मुझे नफरत करेगा फिर तो मुझे कोई फ़ायदा नहीं होगा क्योंकि मतलब एक एनिमल को आप वो बनाना चाहते हो ना अपना पैट करने के लिए और क्यूट क्यूट पुकी पुकी चीज़ें करने के लिए, तो जब वही चीज़ ख़त्म हो जाएगी तो फिर फ़ायदा क्या? अगर वो आपसे इमोशनली अटैच ही नहीं होगा तो फिर फ़ायदा कोई नहीं है। इसलिए मैं तो नहीं प्रेस करने लगा। 33% लोगों ने इसको प्रेस किया। क्या फ़ायदा भाई साहब जब आपके इमोशंस ही नहीं बनेंगे उसके साथ। Reincarnate in the Marvel Universe, but as a villain. मतलब कि मैं मार्वल्स में जा सकता हूँ लेकिन एज ए विलन। देखो विलन का भी एक ना अपना ऑरा होता है, ठीक है ना, विलन का भी एक अपनी वो चीज़ होती है, एक प्रॉपर उसका रोब होता है विलन का, तो मैं बन सकता हूँ विलन। तो भाई साहब लेकिन विलन की भी ना वो एक अपनी चीज़ होती है, लेकिन मार्वल्स के साथ मुकाबला करेंगे तो मज़ा आएगा, तो फिर मैं इसको प्रेस करूँगा। 51% लोगों में मैं भी आता हूँ जिन्होंने बटन प्रेस किया। Get rid of all hunger and disease in the world, but you can never eat pizza again. देखो भाई साहब इसमें कोई भी इतना मतलब सोचने वाली बात नहीं है। देखो सब लोग जो है सब लोगों की भूख खत्म हो जाएगी, जो भी लोग भूखे होंगे उनको खाना मिल जाएगा, पिज़्ज़ा नहीं भी मिलेगा तो ना मिले कोई फर्क नहीं डलता है। खैर है फिर कभी अगली जिंदगी में खा लेंगे। हाँ तो मैं भी प्रेस करूँगा इसको। You become Batman, but your parents will be murdered. पागल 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 समझा, इसको मैं दुबाऊंगा बाद में, घर वाले वीडियो देख के मुझे अलग दुबाएंगे, मारेंगे अलग। तो भाई साहब ये ऑप्शन तो नहीं मैं प्रेस करूंगा। 15% लोगों ने प्रेस किया, शायद उनके पेरेंट्स पहले ही। You get $5,000 a week, but you have to like this video. लाइक करूंगा तो इसको फायदा पहुंचेगा, मुझे नहीं पहुंचेगा। खैर फिर भी कर ही देते हैं लाइक, इतनी एफर्ट की है वीडियो पे। 590 लाइक से 591 हो गए हैं, तो इसका लिंक भी तुम लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। This is the best option to press and have any car you want, but you will step on a Lego at least 4 times a day. Ouch! That's going to be painful. But if you देखो भाई साहब कोई भी गाड़ी जौन सी मेरी पसंद की होगी वो मुझे मिलेगी, लेकिन 4 बार दिन में लेगोस के ऊपर से जाना पड़ेगा। मैं भाई साहब प्रेस करूंगा इसको। क्यों? love cars, then you have to press it. 43% लोगों ने। You will become physically immortal, but you will have AIDS and everybody around knows it. नहीं भाई साहब ये नहीं मैं प्रेस करूंगा। 50% chance to play GTA 6 early, but you have to send this baby to space. तो मैंने कहाँ भेजना है? लॉन मस्क से कहो ना वो भेजे, मुझे GTA 6 दे दो, मुझे कोई फर्क नहीं लगता। 95% pressed. You have Jeff Bezos' money, but you die when he does. नहीं भाई मैं तो नहीं लूंगा, पैसों के आगे जिंदगी कुछ भी नहीं है, जिंदगी के आगे पैसा कुछ भी नहीं, उल्टा हो गया। 31 लोगों ने इसको प्रेस किया भाई साहब। You own any gun you want, but the zombie apocalypse हाँ तो फिर तो happens. ठीक है ना, ज़ॉम्बी अपोकलिप्स होगा तो मुझे ही फायदा, मेरे पास कोई भी गन होगी, रॉकेट लॉन्चर सारे। Would you press the button or no? All the world's mosquito population but 100 random people will vanish. नहीं भाई साहब उन 100 लोगों की भी तो कोई जिंदगी है ना, मुझे क्या फायदा? या तो मुझे कुछ मिलना हो तो मैं कहूँ मर जाओ। ओए एक सेकंड, दुनिया के सारे मॉस्किटो हो ही खत्म जाएंगे लेकिन 100 लोग कोई भी मरेंगे, ठीक है फिर तो ठीक है भाई साहब। 100 लोगों के आगे कुछ नहीं, जो रोज हजारों लाखों बंदा मर रहा है पूरी दुनिया में,
उसके आगे 100 लोग कुछ भी नहीं है। 79% लोगों ने प्रेस किया, बिल्कुल ठीक है। heaven, but you will lose the memories of your life on तो earth. वैसे भी भूलनी है तो हेवन जाएंगे ना, वहां पे सही रहेगा, चिल जिंदगी। हेल में जाऊंगा मैं। You own 50% of Amazon, but the guy with the other 50% attempts to assassinate you twice each month. एक आधी बारी में तो मैं मर ही जाऊंगा ना। अगर तो वो महीने में 2 दफा करेगा तो साल का वो तकरीबन 24 अटेम्प्ट्स मेरे ऊपर होंगी मर्डर की। मुझे नहीं चाहिए भाई साहब ऐसा पैसा। Get $10,000, but the person next to you gets $50,000. ठीक है, अगर मुझे जितने मिल रहे हैं मैं उसी में खुश रहूंगा, अगले को 50,000 मिल रहे हैं उसी की किस्मत होगी। बस देखा। You are able to breathe in space, but you are not allowed to set foot on any other अर्थ planet. पे तो कर ही सकते हैं ना? नहीं, अर्थ पे भी नहीं, मैं तो अर्थ पे ही रहता हूँ। You get to reset life, but you will never meet again anyone from your life before reset. नहीं तो फिर फायदा क्या रीसेट करना है? रीसेट करने का तो मकसद ये है कि आप अपनी लाइफ के सारे जो अच्छे आपके मूवमेंट्स थे आप वो दोबारा से जियो सबके साथ ना। लेकिन अगर हम ऐसा कोई हो गई नहीं तो फिर मुझे क्या फायदा इसमें। तो आई होप यू ऑल गाइस एंजॉय दिस वीडियो। लाइक शेयर कमेंट करें, चैनल पे सब्सक्राइब कर दें। मैं इस तरह ये और भी बहुत ही ज्यादा मजे की हार्डेस्ट चॉइस वाली वीडियोस आगे भी लाता हूँ। तो तब तक के लिए सब्सक्राइब करें और लाइक करें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। इंतहाई खूबसूरत मौसम लाहौर पंजाब स्टेडियम। लस्सियां दिओ कौल नहीं भुल्ले, संगने दुध दी खीर नहीं भुल्ली, गुड़ दे मिठे चौल नहीं भुल्ले, किक्कर टाली बेरी निम्मा, पिप्पल तू ते बोर ना भुल्ले।